हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे पोको C51 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को ऑफ करना चाहते, बंद करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए एडिशनल सेटिंग्स पे जाइएगा। तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज एंड इनपुट के ऑप्शन पे जाना है। तो यहाँ पे आपको मैनेज कीबोर्ड के ऑप्शन पे जाना है एंड यहाँ पे आप जीबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको प्रेफरेंसेस के ऑप्शन पे चले जाना है एंड यहाँ पे आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन दिया जाता है। तो आप यह ऑप्शन को इस टाइप से ऑफ कर दीजिएगा, डिसेबल कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आज आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।